हेलो दोस्तों, मैं हूं DRX आशिक इलाही और आप देख रहे हैं ट्रू मेडिकल। आज हम रिव्यू करेंगे एस्कोरिल डी जूनियर सिरप के ऊपर। बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। कौन सी कंडीशन में दिया जाता है, डोज कैसे दी जाती है, कितनी उम्र के बच्चे ले सकते हैं, साइड इफ़ेक्ट कौन सी कंडीशन में आते हैं, सब कुछ अच्छे से जानेंगे आज की इस वीडियो में। तो वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा दें, क्योंकि हम सभी मेडिसिन को बहुत ही अच्छे तरीके से समझाते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। एस्कोरिल डी जूनियर सिरप ग्लेनमार्क कंपनी के द्वारा बनाया जाता है और 60 ml का इसका एक पैक होता है। MRP इसका 89 रुपये होता है और इसके अंदर 3 साल्ट होते हैं, फेनिलेफ्रिन, क्लोरफेनार्मिन और डेक्स्ट्रोमेथोर्फान। अब बात करते हैं इसके बेनिफिट के बारे में। एस्कोरिल डी जूनियर सिरप को हम बच्चों में ड्राई कफ होने पर यूज़ करते हैं। ड्राई कफ मतलब बच्चों में सूखी खांसी होने पर एस्कोरिल डी जूनियर सिरप को यूज़ किया जाता है। किसी बच्चे को बहुत ज़्यादा सूखी खांसी है, खांसते हुए गले में दुखन होती है, गले में चुभन होती है, तो ऐसे में एस्कोरिल डी जूनियर सिरप को यूज़ किया जाता है। ड्राई कफ को ठीक करने में इस सिरप का काफ़ी कमाल का रिजल्ट होता है। इसके अलावा ड्राई कफ की वजह से एलर्जी सिम्टम्स भी आ जाते हैं, जैसे किसी बच्चे को नज़ला जुकाम हो जाता है, नाक से पानी आता है, छींकें बहुत ज़्यादा आती है, तो ऐसी कंडीशन में भी इस सिरप का काफ़ी कमाल का रिजल्ट देखने को मिलता है। बच्चों के लिए ड्राई कफ को ठीक करने में ये सबसे ज़्यादा इफेक्टिव होता है। तो ये थे इसके कुछ बेनिफिट। अब बात करते हैं डोज के बारे में। आप इसे 4-5 साल के बच्चों तक दे सकते हैं। एक एक चम्मच दिन में 3 टाइम दे सकते हैं। बाकी सभी पेशेंट की डोज उसकी एज और वेट के ऊपर डिपेंड करती है, तो एक्यूरेट डोज के बारे में आप डॉक्टर से कंसल्ट करें। तो ये थे इसकी कुछ डोज। अब बात करेंगे प्रिकॉशंस यानी सावधानियाँ। इस सिरप को आप ओवरडोज में ना यूज़ करें और किसी भी मेडिसिन को यूज़ करने से पहले एक बार उसकी एक्सपायरी चेक कर लें। इसके अलावा लिवर और किडनी वाले पेशेंट भी इस सिरप को डॉक्टर से कंसल्ट करके ही यूज़ करें। तो ये थे इसके कुछ प्रिकॉशंस। अब बात करते हैं साइड इफ़ेक्ट के बारे में। कॉमन साइड इफ़ेक्ट की बात की जाए तो नोज़िया, वोमिटिंग, लूज ऑफ एपेटाइट, हेडेक, इस तरह के इस सिरप के कॉमन साइड इफ़ेक्ट किसी एक आध पर्सन में आ जाते हैं। उम्मीद करता हूँ पूरी जानकारी आपकी समझ में आ गई होगी। तो ये थी एस्कोरिल डी जूनियर सिरप से रिलेटेड कुछ जानकारी। आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।